किया तो कोई बात नहीं, अभी कर लीजिए दोस्तों। जो ये आप वीडियो के नीचे लाल बटन का सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं, आप उस पर क्लिक कीजिए और बगल में उस नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसकी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। अगर आपने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखा हुआ है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आज मैं आपको एक बताने वाला हूँ, एक ऐसी क्या बताऊँ दोस्तों, क्या एप्लीकेशन है वो, ऐसी कूल रिंगटोन के बारे में दोस्तों। जो एक बहुत ही कूल रिंगटोन है, रिंगटोन ऐप है, उसे जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। तो सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना होगा। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद ये ऐप इंस्टॉल करनी होगी, जिसकी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद सिंपल आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे रिंगटोन मिल गए हैं दोस्तों। मैं आपको एक एक करके कुछ रिंगटोन सुना देता हूँ दोस्तों। Let's do this. Turn up the volume. Fantastic. Let's play it again. दोस्तों अगर आप इस रिंगटोन को अपने सेव करना चाहते हैं, आप इसे सेट करना चाहते हैं, तो सिंपल है। आपको सपोज कीजिए मुझे ये वाला रिंगटोन बहुत ही अच्छा लगा है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो डायल का आइकॉन बना, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। आप ये आपके रिंगटोन में सेट हो चुका है। आप इसे नोटिफिकेशन साउंड पे भी सेव करते हैं, अलार्म में भी कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट में भी कर सकते हैं। अगर आपको पसंद नहीं आया दोस्तों तो आप इस डिलीट वाले आइकॉन पे क्लिक करके आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा। तो टाटा।